हेलो लेजेंट्स वेलकम बैक टो चैनल बिंगो लेजेंट्स तो आज जो है हम सी ओसी खेलने वाले हैं एंड सी ओसी जो है मतब सी ओसी का फुल फरमेस क्लैस अप क्लैस जो की एक पॉपुलर गेम में से एक है एंड आज जो है हम लोग यह गेम ही खेलने वाले हैं बाइनी च है यह हमारा थ्री मालब हैसी ट्री वीडियो है एद चलिए एक बीस को एटक करते हैं एड वीडियो को एंड कर देते हैं वीकस मारा जो मतलब made पर हो exam है इसलिए हम लोग वीडियो अच्छे से नहीं बना पा रहे एंड ठीक है चले एक बेस को अटक करते हैं यह जो है हम लोग टाउनल 13 का एक बेस लिये हैं पहले जो हमारा जो आइडिया है वह है इंफियूर जो टाउर है ना उसको पहले डैमेज कर देते हैं एंड उसके बाद हम लोग आज्चर को नीचे से डालेंगे एंड सूपर अचर को हम लोग इधर से डालेंगे एंड मेरा जो इन्वीसिबल स्पेल है ओ तो अधोरा सा मादलब मैं लेट हो चकाहूं मादलब देने में इसलिए मेरा जो प्र आज्चर है वह डामेज ही हो गया हमारा जो next plan है कि side से हम लोग जो हॉग rider है ओ देंगे एंट हम लोग इधर से इधर हम लोग रोयल champion को छोड़ दिये हैं और नीचे से भी हम लोग archer को छोड़ दिये हैं और जो ओ है मारला एगल जो है न ओ वह ओन हो जुका है बदर एगल का का होता है सब को damage देना जितना भी range हो वह damage देगा ही और इधर से हम लोग hog rider छोड़ती है hog rider को हम लोग एक जगा पर नहीं छोड़े मतलब तो रसा इधर उधर करके छोड़े हैं कि because जो हम लोग जो eagle है eagle अगर damage देगा तो हम लोग जो है एक साथ नहीं damage पड़ेगा and हमारा जो base है वो 73% हो चुका है and I think यह जो हम लोग गेम में यह आसानी से हम लोग जीट जाएंगे and देखते हैं and थोड़ा से हमारा पर टूप सी बचाएंग देखते हैं and इधर जो हमारा आर्चर कुईन भी बहुत अच्छे से खेल रहा है and यह रोयल चैंपियन हो मतलब खतम हो गया and यह जो हमारा आर्चर कुईन ही सब को निकल देगा सब कुछ and बार्वियन की बचा है चलो अर्चर कुईन का पावर दे दिया हमने and ओ मतलब 100% हो गया आराम से ही हो जाएगा मतलब हुआ नहीं हो गया so आज के लिए इतना ही मिलते है जल देख नेक्स्ट वीडियो पर और हाँ जो चैनल को अभी न्यू कुला है न तो अभी डाउन पर चलेगा so चैनल को सब्सक्राइब कर देना and लाइक शेयर कर देना and वीडियो का जो ओडियो है वो डेकॉर्ड नहीं हो पाए इसलिए मैं माफी जाता हूँ and नेक्स्ट वीडियो में मैं अच्छे से लब एक वीडियो बनाऊंगा ठीक है so आज के लिए इतना ही मिलते है जल देख न